अस्सलाम वालेकुम मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, मैं हूं आपका दोस्त एक नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हूं। तो मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा कि हमने अपने घर के लिए एक पंखा लिया है छोटा सा, जो कि रूम को गर्म भी करता है और ठंडा भी करता है। ऑटोमेटिक सिस्टम है इसके अंदर, ये आपको स्क्रीन को नज़र आ रहा है। तो नाज़रीन मैं आपको बता चलूँ, ये हमने पाकिस्तान के अंदर इसका रेट क्या है तफसील के साथ बताऊँगा आपको, और ये कितना प्राइस का है, इसकी वारंटी कितना है, ये सब कुछ। तो उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को करें सब्सक्राइब, और अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, और अगर पंखा अच्छा लगे तो नहीं लगे तो कमेंट्स करके बता सकते हैं आप हमें। तो मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन वीडियो को स्टार्ट करते हैं। ये देखो, ये पंखे का डब्बा है, ये आपके सामने आपको नज़र आ रहा है। लाइडो कंपनी का है, इलेक्ट्रिक फैन हीटर है, मॉडल MS है इसका, और ये नीचे वारंटी 1 ईयर लिखी हुई है। ये देखो साइड के ऊपर आपको नज़र आ रही है, ये इसकी वारंटी है 1 साल की। तो हमने इसको ख़रीदा है मुल्तान शहर के अंदर से। प्राइस इसकी तकरीबन 3500 से 4000 प्लस है। तो आपको ये जितने का भी पड़ेगा बहुत ही अच्छी क्वालिटी के साथ है। ये देखो, ये आपको नज़र आ रहा है, मॉडल नंबर MS 115 FH एडजस्टेबल मेटल पैच स्टेबल, पावर वगैरह इनपुट आउटपुट बाकी सब कुछ इसके ऊपर लिखा हुआ है। ये देखो, ये डब्बा अंदर से खाली है, पंखा हमने बाहर निकाल लिया है। इसके अंदर देखो आपको नज़र आ रहा है, ये इसका लाइडो कंपनी का जो वारंटी कार्ड है, आप वारंटी कार्ड समझ लें, ये इसके अंदर मौजूद है। ये आपको नज़र आ रहा है स्क्रीन के ऊपर। दोस्तों हमने ये पंखा ख़रीदा है, ये देखो, ये आपको नज़र आ रहा है, ये मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखो, ये लाइडो कंपनी का, ये आपको नज़र आ रहा है स्क्रीन के ऊपर। ये देखो, ये पंखा है, छोटा सा पंखा है, ये कमरे को बहुत गर्म कर देता है, बच्चों के कमरे के लिए बहुत ही बेस्ट है ये। तो आप लोगों ने क्या करना है, इसको लेने के बाद किसी बाज़ार से आप ले सकते हैं। तो आपने क्या करना है, इसको ये देखो, ये इसका फ्रंट है, ये देखो इसके अंदर स्प्रिंग नुमा बने हुए हैं। जिस तरह हीटर के अंदर स्प्रिंग होता है ना, ये भी इस तरह काम करता है। ये थोड़ी सी बाकी पंखों के बराबर बिजली जो ज़्यादा इस्तेमाल करता है। पंखा जो है छोटा है लेकिन काम बड़ा करता है। ये रूम को गर्म कर देता है, जिस तरह आप लोग AC चलाते हैं रूम को गर्म करने के लिए, तो ये क्या करता है, ये भी रूम को गर्म कर देता है तकरीबन 1 घंटे के अंदर। ये देखो, ये स्क्रीन के ऊपर आपको नज़र आ रहा है, ये लाइडो कंपनी का है, डू नॉट कवर। इसके ऊपर आपने कुछ आगे इसके कुछ नहीं रखना है। आपने गर्म हवा जो है कमरे के अंदर इकट्ठी होने देनी है, उसके बाद आपका कमरा बिल्कुल गर्म हो जाएगा और हीट के अंदर आप सुकून के साथ बच्चों को सुला सकते हैं। तो ये देखो, ये आपको इसके बटन आप समझ लें, डिमर समझ लें, कोई भी चीज़ समझ लें। ये देखो आगे पीछे करने वाली आपको नज़र आ रहा है स्क्रीन के ऊपर, तो ये काम करते हैं आगे पीछे का। और ये इसका स्विच है, ये देखो, ये आपको नज़र आ रहा है, ये हमारे पास बोर्ड लगा हुआ है। ये देखो जो हमने अभी लगाना नहीं है, हमारे पास पहले ही कमरा बहुत गर्म है। तो आप लोगों ने क्या करना है, इस पंखे को ले लेना बाज़ार से, किसी जगह से भी आप ले सकते हैं। इसकी प्राइस मैं आपको पहले बता चुका हूँ, अगर आपको समझ नहीं आई तो आप दोबारा बता देता हूँ। 3500 से 4000 के लगभग इसकी प्राइस है। तो मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन आप ये पंखा लेकर अपने बच्चों को पुरसुकून नींद सुला सकते हैं। तो अगर आप हमारी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, और अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई है, इसमें कोई कमी पेशी रह गई है तो कमेंट्स करके बता सकते हैं। तो मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को करें सब्सक्राइब। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़।